मैं एक रात अपने गमों से लड़ता हुआ उसकी यादों में खो रहा था। शराब के नशे में उसका नाम बुलाकर मैं पागलों की तरह रो रहा था। तभी लगा कि किसी बिछड़े हुए साथी ने मुझे पीछे से आवाज दी है। मैंने पीछे देखा तो कोई भी ना था। तो मैं समझ गया कि मैंने आज कुछ ज्यादा ही पी ली है। तभी मुझे लगा कि मुझे किसी ने अभी नींद से जगाया है। भाई उठो, वह शहर में आई है, ये कहकर जो मैं सुनना चाहता था वही मुझे सुनाया है। मैं होश में आया तो समझ गया कि जो सपने में आवाज दे रही थी वो तो वही थी जो कुछ वादे तोड़कर मुझे तन्हा छोड़कर मुझसे दूर चली गई थी। मैं भागा उसके घर की तरफ जहां मैंने पिछले कई सालों से कदम तक ना रखा था। उसके घर के सामने जिस पेड़ पर मैंने उसका और अपना नाम लिखा था वो आज भी वही था। उससे ज्यादा तो वो पेड़ अपने इरादों का पक्का था। आज उसके आने की खबर सुनकर मैं खुद को रोक ना पाया था। मेरा आज मुझे खींच कर मेरे बीते हुए कल से मिलाने के लिए लाया था। वो दरवाजे पर ही खड़ी थी जैसे मानो मेरा ही इंतजार कर रही हो। कब आऊंगा मैं, ये बात सोचकर मर रही हो। वो रोने लगी मुझे देखकर, मगर मैं उसे देखकर रो भी ना पाया। मेरी आंखें अकड़ सी गई थी किसी लाश की तरह। कैसे बताता उसे कि उसके बाद में कभी चैन से सो भी ना पाया। वो मेरी तरफ देखकर रोते हुए धीरे से मुस्कुराई। ऐसा लगा जैसे बीते कई साल एक पल में अपना सारा सफर तय कर रहे हों। अब मेरी आंखों में नमी थी जैसे मेरे गम आंसुओं के साथ पिघलकर बह रहे हों। फिर मैंने देखा कि उसकी गोद में एक मासूम है जो मेरे और उसके बीच की दीवार बन गया था। वो उसका बच्चा था आज की हकीकत, और मैं उसका पुराना बिछड़ा हुआ प्यार बन गया था। मैं वहीं से वापस आने लगा। तब उसने कहा कि क्या तुम एक बार भी मेरे बच्चे का दीदार नहीं करोगे? कई सालों से तड़प रहा है तुम्हारी गोद में आने के लिए, क्या तुम इसे एक बार भी अपनी बाहों में नहीं भरोगे? मैं पीछे मुड़ा और उस मासूम को गोद में लिया तो लगा जैसे मेरा ही कोई अपना था। जो देखा था हम दोनों ने साथ मिलकर, ये हो न हो हमारा वही अनमोल सपना था। ये देखते ही वो रोने लगी। तभी मैंने कहा कि पागल तुम रो क्यों रही हो, जो होना था सो हो गया, अब तुम सब भूल जाओ, इसे दुनिया की सारी खुशियां देना। मैं दुआ करूंगा कि तुम अपनी जिंदगी में बहुत सी खुशियां सजाओ। आज सालों बाद तुम्हें देखा तो लगा जैसे मैं फिर से जिंदा हो गया हूं। तुम जिस दिन गई मेरी जिंदगी से, मुझे ऐसा लगा था कि जैसे अचानक मैं गहरी नींद में सो गया हूं। तुम्हें देखकर ऐसे अचानक मुझे बेहद खुशी हो रही है।
मगर ना जाने क्यों तुम्हारे अनजाने से दर्द को महसूस करते हुए आंखें बेवजह रो रही हैं। शायद तुम मुझे अब तक भुला नहीं पाई हो, अपने नए हमदम को अपने दिल में सही से बसा नहीं पाई हो। मैं जानता हूं कि मेरे लिए तुम्हारा प्यार बेशुमार है, मगर अब तुम्हें मेरी यादों से निकलकर अपनी नई जिंदगी में लौटना होगा, क्योंकि वहां किसी को तुम्हारा इंतजार है। उसके साथ वो सपने पूरे करो जो हम दोनों ने कभी साथ साथ सजाए थे। उन जुगनुओं को अपने नए साथी के साथ पकड़ लो जो कभी हम दोनों के हाथ ना आए थे। तुमसे मोहब्बत है इसलिए बस तुम्हारी खुशी चाहता हूं। मैं भले ही दर्द में रोया बहुत, मगर अब बस तुम्हारी हंसी चाहता हूं। मुझे उम्मीद है कि तुम मेरी ये ख्वाहिश जरूर पूरी करोगी। अब अपनी जिंदगी में लौट कर अपने हमदम के साथ हमेशा खुश रहोगी। अच्छा लगा ये देखकर कि मैं उसे आज भी याद हूं। उसके मासूम से दिल के किसी कोने में मैं आज भी आबाद हूं। वो अपने घर में हमेशा खुश रहे, मैं ये दुआ देकर वहां से लौट आया। वो खुश रहेगी वहां पर, उसका हमदम उससे प्यार करता है। मैंने खुद को ये समझा कर अपनी नई जिंदगी को गले लगाया। अगर आपने किसी से सच्ची मोहब्बत की है ना, तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।